व्हाट इज़ अप गाइस, कैसे हो? आज और एक पैकेट लेके आए हैं अनबॉक्सिंग करने के लिए। और इसके अंदर आज है एक प्रोट्रैनिक्स का मैकेनिकल कीबोर्ड जो इसका अनबॉक्स करने वाले हैं। और ये ऑलरेडी सील टूटा है। फ्लिपकार्ट का ओपन बॉक्स डिलीवरी हर वीडियो में मैं बोलता रहता हूँ। क्या ही करें, कुछ कर नहीं सकते, उनका पॉलिसी यही है। तो जो भी हो, पैकेट को थोड़ा सा अनबॉक्स मतलब पैकेट से बाहर निकालते हैं इस कीबोर्ड का पैकेट को। और इसके अंदर और कुछ है क्या दोस्तों? चिकन है तो नहीं, उसके अंदर और कुछ नहीं है। इतना कितना बड़ा पैकेट है। पैकेट देखो, पैकेट का साइज़ देखो और इसका पैकेट का साइज़ देखो, ज़मीन आसमान का डिफरेंस है। जो भी हो, फ्लिपकार्ट को पैकेट को रखते हैं साइड में। अभी कीबोर्ड में फोकस करते हैं। और कीबोर्ड का फिनिशिंग देख सकते हो, 14 का कीबोर्ड है। हाइड्रा 10 है। वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है, एक मैकेनिकल कीबोर्ड है और RGB है। और इसमें आपको ब्लू स्विचेस मिलते हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड में बहुत सारे स्विचेस होते हैं, उसके अंदर ये ब्लू स्विचेस है जो थोड़ा सा साइलेंट देते हैं, आई थिंक सो। बाय द वे, मेरा फर्स्ट अनबॉक्सिंग है मैकेनिकल कीबोर्ड का। इसके पहले मेरे पास कोई मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं था। और बाय द वे मेरा भी नहीं है, मेरा दोस्त का है। जो भी हो, अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्सिंग के पहले इसका प्राइस देख सकते हो, MRP देख सकते हो। 10,000 का MRP है, बट ये 10,000 का प्रोडक्ट नहीं है, 2,000 में मिल जाता है। सर्च कर लेना, 2,000 में मिल जाता है। 2,000 से 2,400 में मिल जाता है। और सेल में आपको 1,800 में मिल जाएगा। ये मैंने 1,800 में ऑर्डर किया है सेल में। और इसका फिनिशिंग देख सकते हो, जब चालू होता है तो कैसा दिखता है। और ये कंट्री ऑफ ओरिजिन चाइना है, मेड इन चाइना है। हाँ, चाइनीज़ प्रोडक्ट क्या ही कर सकते हैं, सब चाइनीज़ ही प्रोडक्ट मिलते हैं। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं अभी। ऐसे इससे इधर से खोल दिया, ऐसे खोल दिया। कीबोर्ड है, इसके अंदर कीबोर्ड है गाइस। ओके, तो इसको साइड में रखते हैं। पहले बॉक्स का अंदर क्या क्या मिलता है उसको दिख दे। ओके, बॉक्स के अंदर आपको कैसे कैसे ये कीबोर्ड यूज़ करना होगा, मतलब इसका फंक्शन क्या क्या हो सकता है वो लिखा हुआ है। तो ये थोड़ा सा वीडियो पॉज करके देख लेना, मैं थोड़ा सा ओपन करके दिखा देता हूँ। ठीक है, वीडियो पॉज करके देख लेना। और इसके अंदर है वारंटी रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसका कीबोर्ड का वारंटी रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप ये QR कोड स्कैन कर सकते हो, नहीं तो ये वेबसाइट में जा सकते हो, नहीं तो व्हाट्सएप में भी कर सकते हो। वारंटी क्या बोलते हैं, क्लेम करने के लिए, क्लेम इन द सेंस रजिस्ट्रेशन करने के लिए। अभी केबल में आता है। ओके, Type-C to USB का केबल मिलता है। बहुत अच्छा खासा क्वालिटी का केबल है, बहुत अच्छा क्वालिटी है केबल का। और इसको थोड़ा सा खोलते हैं, खोल के देखते हैं इसका कितना बड़ा है, मतलब तार इन द सेंस। हाँ, और गलत मीनिंग मत निकालना, अलग चीज़ नहीं बोलना चाहता, तार का क्वालिटी बोलना चाहता हूँ कितना बड़ा है। ओके, तार का क्वालिटी देखा जाए तो क्या बोलते हैं, रबराइज फीलिंग का है। रबराइज फीलिंग का तार है, ठीक है, रबराइज का फीलिंग का तार है। और तार का लेंथ अच्छा खासा है। आप कैमरा में मैं दिखा नहीं सकता उतने अच्छे से। 2 सेकंड, कैमरा गिर गया। चलो फिर से वापस आ गए। हाँ, तो इसका लेंथ देख लो कितना बड़ा है, ठीक है, लेंथ कितना बड़ा है आप लोग देख सकते हो, अच्छा सा बड़ा है। जो भी हो, तार का क्वालिटी आप लोग देख सकते हो, तार का क्वालिटी कैसा है, ठीक है। अभी मैं थोड़ा सा कैमरा का एंगल को एडजस्ट कर लेता हूँ। हाँ, एडजस्ट हो गया। तो तार को भी साइड में रखते हैं, सब चीज़ें साइड में रखते हैं। पैकेट के अंदर और कुछ नहीं मिलता, पैकेट को भी साइड में रखते हैं। अभी कीबोर्ड में आते हैं, ठीक है। कीबोर्ड इस प्लास्टिक या कागज़ रैपर के अंदर आता है। इसको हटाते हैं और इसको हटाने के बाद आप लोग को मिलता है आप लोग का प्यारा दुलारा कीबोर्ड। ये मिनी साइज़ कीबोर्ड है, इसमें नंपैड नहीं आता। इस साइड नॉर्मल कीबोर्ड खरीदते हो, इस नंपैड आता है, बट इसके अंदर कोई नंपैड नहीं है। ये देख सकते हो कैसा है। तो साउंड सुन सकते हो भाई। ओके, इसके बाय द वे एक क्लिप आई थिंक सो आई गिर गया रे। ये देखो, इसके अंदर ये स्विचेस मिलते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं ब्लू स्विचेस। तो जो भी हो, ये स्विच को लगा देता हूँ, नहीं तो मेरा दोस्त मेरे को काट देगा, ठीक है। देखो, मेरे को स्पेस बार का साउंड बहुत ही अजीब लग रहा है, क्योंकि मैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड यूज़ करता हूँ। बाय द वे गाइस, आप लोग को मैकेनिकल कीबोर्ड और मेम्ब्रेन कीबोर्ड का फ़र्क पता नहीं होगा तो आप यूट्यूब में वीडियो सर्च कर सकते हो, मेम्ब्रेन कीबोर्ड कैसा क्या होता है, मैकेनिकल कीबोर्ड में क्या होता है। मैं सिंपल बोल देता हूँ, मेम्ब्रेन कीबोर्ड के अंदर
रबर रहता है की के नीचे, और मैकेनिकल कीबोर्ड में हर एक स्विच के नीचे क्या बोलते हैं, हर एक मतलब बटन के नीचे एक स्विच रहता है। मेमोरी कीबोर्ड में रबर रहता है, तो स्विच में ज़्यादा फीलिंग आता है। देखो एक क्लिकिंग साउंड सुन पा रहे हो, देखो ये स्विच का साउंड है, ठीक है। और इसको अभी ऑन करके देखते हैं। ऑन करने के लिए ओके, इधर आप लोग को यूएसबी मिलता है जो आपको लैपटॉप या कंप्यूटर में लगाना पड़ेगा आपको, ठीक है। और इसको ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद देखो RGB का कलर देख सकते हो आप लोग। ओ ये RGB, ओ कलर ही कलर लाइफ में। और इसको स्टैंड करने के लिए कुछ नहीं है क्या? नहीं, इसको स्टैंड करने के लिए कुछ नहीं है, ऐसे आप लोग को लगाना पड़ेगा। ये देखो क्या फीलिंग, देखो भाई कलर देखो, कलर व्हाट इज द कलर भाई, व्हाट द कलर, ठीक है। कलर ओपी है भाई। हाँ जो भी है, और एक चीज़ मैं बताना भूल गया, इसके अंदर बैटरी नहीं लगता, ठीक है। इसके अंदर कोई बैटरी नहीं लगता। इधर जो USB-C पोर्ट देख रहे हो, इससे चार्ज होता है, ठीक है। आपको इसको यूज़ करने के लिए चार्ज करना पड़ेगा, और इसको यूज़ करने के लिए आपको ये डोंगल आपको लैपटॉप या कंप्यूटर के अंदर लगाना पड़ेगा। वेट, मैं मेरा एक लैपटॉप लेके आता हूँ, उसके अंदर मैं लगा के आप लोग को दिखाता हूँ। लैपटॉप नहीं मिला तो मैं पीसी के पास आ गया हूँ। इधर मैं एक इसका फीचर्स को मैं डिस्क्राइब करने वाला हूँ। तो इसको आप इधर से ऑन कर सकते हो, ऑन और ऑन एंड ऑफ। तो इधर से आप ऑन कर सकते हो। ऑन होने के बाद ऐसे लगता है कैसे, मतलब ऐसे चलता है। और अभी इसका मैं फंक्शन को मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देता हूँ, फंक्शन क्या क्या है। ये जो एफ एन बटन दिख रहे हो, इससे इसका फंक्शन आप चेंज कर सकते हो, मतलब काम कर सकते हो। ये एफ एन दबा के इसका RGB कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है। और एफ एन दबा के इसका RGB कलर का जो ब्राइटनेस है वो कम ज़्यादा कर सकते हो आप, ठीक है। अ, इसमें देख सकते हो, अगर कम करूँगा तो कम होगा, बढ़ेगा तो बढ़ जाएगा, ठीक है। इसका तो ये एक फीचर्स मैंने दिखा दिया। तो अभी ये आप चलते मोबाइल या कंप्यूटर के साथ कैसे कनेक्ट करोगे। एफ एन दबाने के बाद ये टैब दबाओगे तो जो जो देख रहे हो, ये वाईफाई का सिग्नल देख रहे हो, 1 2 3, ये सब ब्लूटूथ के सिग्नल है। तो आप इधर 1 2 3 ब्लूटूथ आप कनेक्ट कर सकते हो। और ये RF जो दिख रहे हो, RF का मतलब जो डोंगल मिलता है ना, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का डोंगल, वो RF का ही है। तो एफ एन दबा के RF दबा के तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का जो डोंगल होता है, मैं दिखाता हूँ। ये डोंगल के साथ वो कनेक्ट हो जाएगा। तो ये डोंगल मैं अभी पीसी के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। मैं कनेक्ट हो गया हूँ, ठीक है। अभी कैसे, अभी पीसी के साथ कनेक्ट हो लगा दे डोंगल। अभी कैसे कनेक्ट करना है, फिर दबाने के बाद टैप दबा के 8 दबा के तो पीसी के साथ कनेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद जो टाइप करोगे वो आपके पीसी में आ जाएगा। अभी सपोज़ क्या बोलते हैं, आपको मोबाइल या दूसरे वायरलेस डिवाइस के साथ कनेक्ट करना है जो ब्लूटूथ इनेबल है। तो एफ एन दबाओगे, टैब ही दबाओगे, उसके बाद जो डिवाइस जिसमें एसएन के है वो दबाओगे आप। मैं जस्ट 1 में मेरा लैपटॉप है, 2 पे मेरा आईपैड है। तो 2 दबाओगे तो मेरे आईपैड के साथ कनेक्ट हो जाएगा और आईपैड में टाइपिंग हो जाएगा। ऐसे दबाओगे और 2 दबाओगे, मेरा आईपैड के साथ कनेक्ट हो जाएगा और अभी जो टाइप करूँगा आईपैड में दिखाई देगा। और फिर से एफ एन दबाओगे तो टैब दबाओगे तो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। एफ एन दबा के टैब दबा के 2 दबाओगे तो फिर से आईपैड के साथ कनेक्ट हो जाएगा। और पीसी के साथ कनेक्ट करना है, फिर से सेम, एफ एन दबाओ, टैब दबाओ, डिस्कनेक्ट टैब, एफ एन टैब, आर एफ। तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ जो डोंगल था उसके साथ कनेक्ट हो गया। अभी उसके साथ अभी काम कर रहा है। अभी मैं मॉनिटर्स का स्क्रीन में दिखाता हूँ कैसे स्विच होता है, मतलब कैसे स्विच होने के बाद कैसा दिखता है। अभी मैं कीबोर्ड का जो फैसिलिटी है वो मैं दिखाने वाला हूँ। जो ब्लूटूथ है वो क्या किस काम में काम आता है। सपोज़ आपके पास ऐसे ये क्या होता है, फ़ोन है, पीसी है, टैब है, तो आप एक ही कीबोर्ड से आप लगभग सब डिवाइस में कनेक्ट कर सकते हो। इसका यही फ़ायदा है ब्लूटूथ होने का। तो मैं दिखाता हूँ ब्लूटूथ से कैसे आप इधर से इधर स्विच कर सकते हो। तो एफ एन दबाया, टैब दबाया तो डिस्कनेक्ट हो जाता है। एफ एन दबा के टैब दबा के आर एफ दबाओ तो पीसीस के साथ कनेक्ट हो जाता है, मतलब 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का जो एडाप्टर है वो कनेक्ट हो जाता है और पीसी के साथ आप यूज़ कर सकते हो। देखो मैं जो टाइप कर रहा हूँ अभी पीसी में दिख रहा है, ठीक है। अभी तो पीसी में हो गया। अभी मेरे को इधर टाइप करना है, ठीक है।
F9 दबा के टैप दबाया, डिस्कनेक्ट हो गया। F9 दबा के टैप दबा के जो डिवाइस असाइन किया है वो बटन दबाओगे तो वो कनेक्ट हो जाएगा। अभी कनेक्ट हो गया, तो वो कनेक्ट हो गया। अभी जो मैं टाइप करूँगा उधर अभी टाइप होगा। तो यही फ़ायदा है ब्लूटूथ इनेबल डिवाइस का, जिससे आप 2-3 डिवाइस एक साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसका साउंड टेस्ट कैसा साउंड करता है जब आप टाइप करते हो? RGB कलर रात को कैसे दिखते हैं, इसका एक वीडियो सैंपल है। और कितने टाइप ऑफ है वो मैं दिखाता हूँ अभी। एक ब्रीदिंग इफेक्ट है। कितना अच्छा कलर चेंज होता है, बट एक चीज़ नोटिस किया कर सकते हो, जो वो टैब का कलर है वो चेंज नहीं हो रहा है। वो बाय डिफ़ॉल्ट वैसा ही है, उसका कलर चेंज नहीं होता जब भी आप यूज़ करते हो। तो जब आप रात को यूज़ करते हो वो RGB कलर के साथ, वही एक एनोइंग चीज़ है, क्योंकि जब कलर के साथ वो मैच नहीं खाता, तो वही मेरे को एक कीबोर्ड का एक ड्रॉबैक लगा मेरे को। तो इस वीडियो में इधर ही मिलते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ। बाय। RGB का कलर तो देख लो।